हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज हमने फिर दूसरा एक वीडियो बनाने जा रहे हैं, वो भी ब्लड प्रेशर का ऊपर ही। आज जो हम बताएंगे सिर्फ ऑस्कल्टेटरी मेथड में कैसे बीपी नापना है वही हम दिखाएंगे। उससे पहले कुछ व्यूअर्स को हम कुछ क्वेश्चन क्लियर करेंगे। जैसे उसी में एक क्वेश्चन आया, UKP करके लिखा है, उन्होंने अपना नाम नहीं लिखा। उन्होंने बोला जो हमने जो रिवर्स कार्ब यूज़ किया पहले वीडियो में, उसका ये जो रबर ट्यूब है ये बॉडी का साइड में होना चाहिए, ये बॉडी का बाहर साइड हमने दे रख दिया। एक्चुअली उन्होंने जो बोला गलत नहीं बोला, वही किताब में लिखा हुआ है। लेकिन मेरा पास दो टाइप का इंस्ट्रूमेंट है, स्पिग्मोमैनोमीटर है, एक एनिरॉइड स्पिग्मोमैनोमीटर, एक मार्करी स्पिग्मोमैनोमीटर। तो दोनों में जो रिवर्स कार्ब दिया हुआ है वही हम आज डिफरेंस दिखाएंगे। ये जो एनिरॉइड स्पिग्मोमैनोमीटर में जो रिवर्स कार्ब दिया हुआ है उसका रबर ट्यूब आपका बॉडी साइड में ही आएगा। लेकिन जो मार्करी मैनोमीटर में जो दिया हुआ है उसका जो रिवर्स कार्ब है, देखिए उसका बॉडी का बाहर साइड ही जाएगा। ये दोनों में डिफरेंस देखिए ऐसे है। एक्चुअली कंपनी अलग अलग ट्यूब अलग अलग टाइप का रिवर्स कार्ब बनाता है। ये जो रबर ट्यूब है कभी मिडिल में रहता है, कभी ये साइड में, कभी ये साइड में। कोई रिवर्स कार्ब में ये जो ट्यूब है थोड़ा गैपिंग में रख देता है, उसी का बीच में स्टेथोस्कोप यूज़ करना है। कोई रिवर्स कार्ब में एकदम मिडिल में ये रबर ट्यूब रख देता है, ठीक है। एक्चुअली ये जो रिवर्स कार्ब है इसको पकड़ना कैसे है, ऐसे सीधा पकड़ना है। ये जो बैग है, रबर बैग है, हमेशा ये आर्म का ऊपर होना चाहिए क्योंकि प्रेशर इधर ही आएगा। और ये जो एक्स्ट्रा पार्ट है लेफ्ट साइड में होना चाहिए। जैसे इसको ऐसे रैप कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो रिवर्स कार्ब है इसी से इसका एडवांटेज यही है, ये जो बेल को दिया हुआ है इसमें ज़्यादा दुबले आदमी को भी दिक्कत हो जाता है, ज़्यादा मोटा आदमी को भी दिक्कत हो जाता है। लेकिन ये जो रिवर्स कार्ब है इसमें इतना लंबा एक पार्ट दे दिया कि इसमें दुबले आदमी पे भी ठीक आ जाता है और मोटे आदमी को भी ठीक आ जाता है, ठीक है। तो आपने जो बताया ये गलत नहीं बताया, किताब में ही लिखा हुआ है जो ये रबर ट्यूब है हमेशा बॉडी का साइड में होना चाहिए। लेकिन एक्चुअली ये जो रबर ट्यूब का फंक्शन होता है, ये रबर ट्यूब एक्चुअली प्रेशर डालने के लिए इसका फंक्शन है। तो ये स्टेथोस्कोप का ऊपर नहीं आना चाहिए, इसलिए कोई एक साइड में ये दे देता है। ये बॉडी का साइड में हो अब बॉडी का बाहर साइड में हो, कोई भी गलत नहीं है, ठीक है। अभी क्लियर हुआ? ओके फ्रेंड्स, समझ में आ गया हम रिवर्स कार्ब कैसे टाई करेंगे, ठीक है। उसके बाद आरेक व्यूअर्स ने पूछा है जे कितना तक प्रेशर रेज करना है। तो प्रेशर कितना तक रेज करना है, एक बात को ध्यान रखना है, हमको अननेसेसरी पेशेंट व सब्जेक्ट को ट्रैवल नहीं देना है। इसीलिए जब भी हम प्रेशर नापने जाएंगे फर्स्ट हमने पैल्पेटरी मेथड फॉलो करेंगे। पैल्पेटरी मेथड फॉलो करने का दो बेनिफिट है, एक है हमको रफली एक आइडिया मिल जाता है जे कितना तक वो रेज करना है। दूसरा ये बेनिफिट है जी वो ऑस्कल्टेटरी गैप जो आता है, आपको पास कैसे टाइप का पेशेंट आएगा आपको पता नहीं है, उसको जो ऑस्कल्टेटरी गैप है जिसको साइलेंट गैप बोलता है वो समझ में आ जाता है पैल्पेटरी मेथड अगर हम फॉलो करेंगे तो, ठीक है। तो पैल्पेटरी मेथड जो है इसका प्रोसेस भी हम पहले वीडियो में बता दिया, एक बार आप जाके देख लीजिए पैल्पेटरी मेथड कैसे किया जाता है। पैल्पेटरी मेथड में सपोज आपको सिस्टोलिक प्रेशर ही आता है, सपोज आपको 110 mmHg प्रेशर आया तो इसको साथ आपको 20 और 30 mmHg ऐड करना है, बस इतना तक ही आपको फॉलो करना है। ओके, अभी क्लियर हुआ? हमारा समझ में आ गया जे कितना तक रेज करना है, ठीक है। अभी दूसरा क्वेश्चन आ रहा है, एक व्यूअर्स ने पूछा है जे कैसे काउंट करना है। एक व्यूअर्स ने पूछा है जे हाई बीपी और लो बीपी का साउंड कैसे होता है। तो ये फर्स्ट हमने साउंड कैसे काउंट करना है, काउंट कैसे करना है ये क्लियर कर रही हूँ। फर्स्ट हमको ये रिवर्स कार्ब कंफर्टेबली टाई करना है, ज़्यादा टाइट भी नहीं ज़्यादा लूज भी नहीं, ठीक है। टाई करने के बाद हम इसको ये जो लीकी वाल्व है इसमें हम इसको नोजल को टाइट करके क्लॉकवाइज टाइट होगा, इसको टाइट करके हम प्रेशर देंगे। जब ये प्रेशर देंगे तो ये लेमिनर फ्लो चल रहा है, हमारा शरीर में फ्लो चल रहा है। तो ये लेमिनर फ्लो धीरे धीरे ब्रेकियल आर्टरी क्या होगा, ऑक्लूट हो जाएगा। जब यहाँ प्रेशर आएगा तो ब्रेकियल आर्टरी ऑक्लूट हो जाएगा। जब ये ऑक्लूट हो जाएगा तो कितना तक रेस करना है तो पहले ही हमने बता दिया, उतना तक रेस करने के बाद हम स्लोली इसको रिलीज़ करेंगे। इसको जब हम रिलीज़ करेंगे तो ये जो ब्रेकियल आर्टरी ऑक्लूट हो गया, जब रिलीज़ होना शुरू होगा तो कोई एक टाइम पे आके ये पूरा वो जगह क्लियर कर देगा। जब भी वो जगह क्लियर कर देगा तब क्या होगा, वो एक फ्लो शुरू कर देगा। सपोज
नाली में पानी बह रहा है, उसमें अगर हम ब्लॉक कर दिया, तब ब्लॉक करने से क्या होता है, बहता हुआ पानी आके यहाँ जमा हो रहा है। जब ये पानी जमा हो रहा है तो ये प्रेशर क्रिएट कर रहा है। जब ये प्रेशर क्रिएट करेगा तो हम उसी टाइम धीरे धीरे इसको ओपन कर रहे हैं, खुलने के लिए कोशिश कर रहे हैं। तो जब ये प्रेशर, ये जब जमा हुआ पानी वो एनी डायरेक्शन में भागने के लिए कोशिश करेगा। तो यहाँ भी वैसे ही होता है, जो ब्रेकियल आर्टरी ऑक्लूड हो रहा है, जब ये प्रेशर खुल जाता है तब वो ब्लड फ्लो शुरू हो जाता है। जो फ्लो शुरू हो जाता है उसको टर्बुलेंट फ्लो बोलता है। तो ये जब फर्स्ट फ्लो होता है उसी टाइम क्या होता है, ब्रेकियल आर्टरी का वॉल में आके वो धक्का मार देता है। जब भी ब्रेकियल आर्टरी का वॉल में वो धक्का लगता है तो उसी टाइम एक साउंड प्रोड्यूस होता है। तो वही साउंड हमको कॉन्सेंट्रेटली फॉलो करना है, पर्टिकुलर कौन सा पॉइंट में, यहाँ भी ध्यान देना है, यह भी सुनने का कोशिश करना है, जे कौन सा पॉइंट में आके वो साउंड शुरू हुआ। ठीक है, तो वही होता है सिस्टोल साउंड। तो धीरे धीरे वो साउंड का फेजेस चेंज हो जाएगा, पर्टिकुलर एक टाइम पे आके वो पूरा डिसअपियर हो जाएगा, वो साउंड बंद हो जाएगा। तो वो होता है डायस्टोल साउंड। अभी क्लियर है? जो अपीयरेंस साउंड होता है वो होता है सिस्टोल साउंड, जो डिसअपियर हो जाता है वो होता है डायस्टोल साउंड। ठीक है, तो अभी काउंट में कोई गड़बड़ नहीं होना चाहिए। सपोज साउंड हमको 130/32 में शुरू हुआ तो वही हमको सिस्टोल आएगा 130 mmHg। अरे ये साउंड चेंज होते होते जब डिसअपियर हो जाएगा तो वही होगा, सपोज 82 में 80 में वो डिसअपियर हो गया तो वही 82/80 हमारा डायस्टोल आएगा। ठीक है, अभी साउंड कैसे होता है, ये साउंड कैसी टाइप का होता है, किसी ने बहुत कंफ्यूज हो जाता है हार्ट साउंड और कॉरोडस्कोप साउंड। ये दोनों पूरा सेपरेट साउंड है। हार्ट साउंड क्या होता है, पंपिंग का साउंड, जो हम ट्यूबवेल पंप कर रहे हूँ, पंपिंग का साउंड होता है। ठीक है, और कॉरोडस्कोप साउंड क्या होता है, वो जो नाली में पानी बह रहा है उसी का साउंड होता है। कंफ्यूज नहीं करना है, हार्ट साउंड और कॉरोडस्कोप साउंड पूरा अलग साउंड है। ठीक है, तो ये कॉरोडस्कोप साउंड कैसे होता है, जब टर्बुलेंट फ्लो शुरू होता है तब क्लियर टैपिंग साउंड आता है, उसको बाद आता है मरमरेज साउंड, उसको बाद आता है लाउडर साउंड। जो लाउडर साउंड है ये ढुप्स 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 ऐसे टाइप का साउंड आता है। उसको बाद आ रहा है धीरे धीरे साउंड कम होते जाता है, मफलिंग हो जाता है, उसी को बाद में पूरा डिसअपियर हो जाता है। तो यही होता है साउंड का फीचर। ठीक है, तो ये हार्ट साउंड और कॉरोडस्कोप साउंड में कंफ्यूज नहीं करना है। ओके, क्लियर हुआ? ओके फ्रेंड्स, जब भी सब्जेक्ट हो व पेशेंट हो उसको बीपी देखने के लिए फर्स्ट उसको मेंटली और फिजिकली रिलैक्स होना चाहिए। उसको बाद ये जो रिवर्सी काफ है इसको अच्छे से टाई करना है। तो कहाँ टाई करना है, ये एल्बो जॉइंट से 2 इंच 3 इंच छोड़ के इसको टाई करना है, ये ट्यूब को थोड़ा साइड रख के। ठीक है, ये टाई करने के बाद फर्स्ट हमेशा इसको पैल्पेटरी मेथड देखना चाहिए, उसको बाद ऑस्कल्टेटरी मेथड फॉलो करना है। लेकिन आज हम पैल्पेटरी मेथड नहीं दिखाएंगे। पैल्पेटरी मेथड हम पहले वाला वीडियो में पूरा डिटेल्स बता दिया, एक बार वहाँ जाके पैल्पेटरी मेथड देख लीजिए। ठीक है, ये टाई करने के बाद जब हम ये टेथोस्कोप चेस्ट पीस जब रखेंगे, ये ध्यान रखना है ये ब्रेकियल आर्टरी के ऊपर रखना है, ये इसके ऊपर कुछ नहीं आना चाहिए। एक पॉइंट है। सेकंड पॉइंट ये है, जब हम टेथोस्कोप कान में डालेंगे तो ये हमको बार बार सेट इधर उधर नहीं करना है। इधर करने से ये ईयर नॉब थोड़ा हिल जाता है, उसी टाइम भी साउंड में डिस्टर्ब आ जाता है। ओके, अभी ये जो एयर पंप है इसको क्लॉकवाइज टाइट करना है, इसके बाद स्लोली इसको प्रेशर देना है। पैल्पेटरी सिस्टोल में जितना आया उसको 20 और 30 ऐड करना है। ओके, इसके बाद ये स्लोली एंटी क्लॉकवाइज रिलीज करना है, एकदम स्लोली, फर्स्ट नहीं। पर्टिकुलर कौन सा पॉइंट में इसका टर्बुलेंट फ्लो शुरू हो रहा है और ये साउंड आ रहा है, आ गया साउंड, अभी भी साउंड चल रहा है, बंद हो गया। तो ये कितना में आया, 124 में आया सिस्टोल साउंड, और डायस्टोल साउंड 82 में आया। ठीक है, तो साउंड जहाँ शुरू हो रहा है वो हो रहा है सिस्टोल साउंड, और जहाँ डिसअपियर हो रहा है वो हो गया डायस्टोल साउंड।
ओके, अभी क्लियर है। ओके फ्रेंड्स, हम लोग देख लिया ऑस्कल्टेटरी मेथड में ब्लड प्रेशर कैसे चेक करना है। उसके बाद हमने ये भी देख लिया ये कितना तक रेस करना है, सिस्टोल साउंड डायस्टोल साउंड कैसे सुनाई देता है और काउंट कैसे करना है। अभी आ रहा है हम कौन सा कंडीशन में कैसे हालत में हम पेशेंट व सब्जेक्ट को बीपी देख सकते हैं। तब बीपी देखने के लिए हमको कुछ बात को थोड़ा ध्यान रखना है। जैसे जिसको हम बीपी नापेंगे उसको मेंटली और फिजिकली रिलैक्स होना चाहिए। अगर मेंटल डिस्टर्ब होगा भी प्रेशर के ऊपर इफेक्ट आ जाएगा, अगर फिजिकल कोई एक्टिविटी चेंज करेगा भी उसमें भी प्रेशर के ऊपर इफेक्ट आ जाएगा। ये थोड़ा ध्यान रखना है। और ऊपर से इसको सुपाइन पोजीशन में व सीटिंग पोजीशन में आप नाप सकते हैं। सुपाइन में पोजीशन में जब नापेंगे व सीटिंग पोजीशन में नापेंगे उसी टाइम इंस्ट्रूमेंट आपको हार्ट लेवल में होना चाहिए। और सीटिंग पोजीशन में जब आप नापने जाएंगे उसी टाइम ध्यान रखिए ये सब्जेक्ट व पेशेंट लेग को क्रॉस ना करे। एक्चुअली हम लोग सबको ही पता है कि हार्ट पहले पंप करके ब्लड बाहर छोड़ देता है, वही ब्लड पूरा सर्कुलेट होके बॉडी में फिर हमारा हार्ट में रिटर्न हो जाता है। तो ये जब बाहर आ जाता है ब्लड उसी टाइम आर्टरी में आता है, आर्टरी से आर्टरी ब्रांच में जाता है, उसके बाद वो कैपिलरीज में आता है। ये जो कैपिलरीज में आता है उसी टाइम अगर लेग क्रॉस हो जाएगा तो मसल में वो जो कैपिलरीज होता है वो थोड़ा दब जाएगा। अगर वो उसी टाइम कैपिलरीज दब जाएगा तो आपको प्रेशर में भी इफेक्ट आ जाएगा। ये थोड़ा ध्यान रखिए। और ऊपर से ये जो स्पिगमोमैनोमीटर है ये दो टाइप का हमारा इधर है, एक एनिरॉयड और एक मरकरी वाला। तो ये जो एनिरॉयड है, एनिरॉयड स्पिगमोमैनोमीटर उतना स्पेसिफिक नहीं है, बहुत ही बिगड़ जाता है, लेकिन अब हर जगह वो यूज़ कर सकते हैं, वो कंफर्टेबल है। स्पिगमोमैनोमीटर अगर मरकरी वाला आप यूज़ कर रहे हैं तो मरकरी वाला में क्या होता है, मरकरी वाला आप हर जगह यूज़ नहीं कर पाएंगे। ये वेदर टेम्परेचर के ऊपर भी ये डिपेंड करता है। जहाँ टेम्परेचर बहुत लो होता है, -डिग्री में चला जाता है, जहाँ बर्फ़ जम जाता है उसी में ये मरकरी मैनोमीटर काम नहीं करता है। तो वहाँ कौन सा स्पिगमोमैनोमीटर यूज़ होता है, वहाँ अल्कोहल स्पिगमोमैनोमीटर यूज़ होता है। ठीक है। अरे जो मरकरी वाला है ये आपको हवाई जहाज़ में भी यूज़ नहीं होगा, आपको पानी का जहाज़ में भी यूज़ नहीं होगा, लेकिन ये बहुत स्पेसिफिक है, बहुत ही अच्छा है और बहुत लास्टिंग वाला है। ठीक है। ये तो हो गया आपको इंस्ट्रूमेंट के बाद आप सब्जेक्ट के ऊपर व पेशेंट के ऊपर प्रेशर कैसे देखेंगे ये हो गया। उसके ऊपर आपका खुद का ऊपर भी ध्यान रखना है, आपको भी कंफर्टेबल होना चाहिए, आपको भी सीट अरेंजमेंट ऐसे ही करना है। जैसे अगर आप लेफ्ट हैंडर है तो सब्जेक्ट को आप राइट साइड में बैठाइए, अगर आप राइट हैंडर है तो आपको सब्जेक्ट को लेफ्ट साइड में बैठाइए, क्योंकि अगर आप भी अनकंफर्टेबल होंगे तो ये जो टेथोस्कोप प्रेशर हम देखने जाएंगे तो वो भी दिक्कत हो जाएगा, हम ठीक से पकड़ नहीं पाएंगे। जब सपोज अगर आपको ये ब्रेकियल आर्टरी को प्रोमिनेंट करने के लिए जब भी आप इसको हैंड को ऐसे करेंगे तो उसी टाइम अगर आप अनकंफर्टेबल होंगे तो आपको बीपी नापने में दिक्कत हो जाएगा। ठीक है। आई होप मेरा बात क्लियर कर पाया। आज इतना तक ही है। ओके, बाय बाय, टेक केयर।